बचपन से मतलब मैं मुझे बहुत शौक था माता रानी के प्रति बहुत श्रद्धा और भक्ति थी तो तब से ही मैं करते आ रही थी लेकिन कैसे हुआ कि फिर मैंने तभी घट बना बना के मैंने नवरात्रि सेलिब्रेशन किया लेकिन शादी के बाद मैंने फिर शुरुआत की माता बनाने की जो घर की चीजें रहती है उसमें से ही मैंने माता रानी को श्रृंगार भी किया है और बनाया भी है नमस्कार मी अतुल जैन आपला अतुल आपली बातमीमध्ये आपल्या सर्वांचं हार्दिक स्वागत करतो नवरात्र सुरू आहे आणि त्याच माध्यमातून नवरात्रीचे नवरंग हे आपण बघू शकता की संपूर्ण महाराष्ट्र नाही तर देशभरामध्ये अत्यंत सुंदर उत्साहात जल्लोषात नवरात्रोत्सव हा सध्या साजरा होताना आपण बघतो आहोत मित्रांनो अशाच पद्धतीने अनेक ठिकाणी आज हा देवीचा उत्सव हो, जल्लोषात साजरा होतोय त्याच पद्धतीने आज एका घरात आपण जाणार आहोत त्या ठिकाणी एक मूर्ती जी आहे ती स्वतः त्या महिलेने बनवलेली आहे आणि भक्तिभावाने गेली तीन वर्ष ते नवरात्रोत्सव साजरा करतायत तर चला कशा पद्धतीने इको फ्रेंडली देवी त्या ठिकाणी बसवली गेली आहे आणि दहा दिवस तिची सेवा ते करतायत आपण जाणून घेऊया आणि देवीचं दर्शन घेऊया तर या माझ्यासोबत चला आपण त्यांच्या घरी जाऊया पण आहोत अंधेरीतील संभाजीनगर या विभागामध्ये भीमाच्या समोर ही त्यांची ही सोसायटी आहे त्यांचं ग्राउंड फ्लोर मध्ये घर आहे आणि अत्यंत सुंदर पद्धतीने या ठिकाणी नवरात्र सुरू आहे गणपती बाप्पा मोरया अशा पद्धतीने या ठिकाणी नवरात्रीची सुरुवात या ठिकाणी होत आहे आपण आहोत अंधेरीच्या संभाजीनगर मध्ये विघ्नेश्वर सोसायटी या ठिकाणी आहोत आणि या ठिकाणी अत्यंत सुंदर पद्धतीने स्वतः घरात बनवलेली ही मूर्ती अं माता खोडियारची मूर्ती या ठिकाणी आपण बघू शकता अत्यंत सुंदर अस तिथं तेज चेहऱ्यावर आपल्याला सांगून जातं की कशा पद्धतीने ही मूर्ती अत्यंत सुंदर दिसते ही मूर्ती घरी बनवलेली आहे आणि अशा पद्धतीने इको फ्रेंडली मूर्ती असं म्हणता येईल आपल्यासोबत गीता धर्मेंद्र टेलर हे मॅडम आहेत आपण त्यांच्यावर जाणून घेणार आहोत की कशा पद्धतीने त्यांचा नवरात्रोत्सव हा साजरा होतोय नमस्कार मी जैन आपला आपलं आपल्या सर्वांचं आम्ही स्वागत करतो आज आपण आहोत अंधेरीच्या संभाजीनगरमध्ये विघ्नेश्वर सोसायटीमध्ये आहोत एसआरच्या या बिल्डिंग मध्ये आहोत आपल्यासोबत गीता धर्मेंद्र टेलर मॅडम आहेत त्यांनी अत्यंत सुंदर पद्धतीने नवरात्रोत्सव गेले तीन वर्ष त्यांच्या घरात साजरा करताना आपण बघत आहोत त्यांना मराठीत बोलणं शक्य होत नाहीये आपण त्यांच्यावर हिंदीत संभाषण करणार आहोत तर आपण त्यांच्या जाणून घेऊया की कशा पद्धतीने तुमचा हा नवरात्रोत्सव जो आहे तो साजरा होतोय Uh, क्या कहेंगे आप नवरात्र तो uh, से उत्साह से मना रहे हो हर साल है क्या मन में भावना है किसर न सेलिब्रेशन हो रही बहुत सुंदर बहुत पहले से हम लोग बचपन से मतलब मैं मुझे बहुत शौक था माता रानी के प्रति बहुत श्रद्धा और भक्ति थी तो तब से ही मैं करते आ रही थी लेकिन कैसे हुआ कि फिर मैंने तभी घट बना बना के मैंने नवरात्रि सेलिब्रेशन किया लेकिन शादी के बाद मैंने फिर शुरुआत की माता बनाने की और मुझे बहुत इंटरेस्ट और एकदम से लगाव से मैं एक महीने से स्टार्ट कर देती हूँ सब बनाने के लिए और ये घर में ही सब कुछ बनाया हुआ है बाहर से कुछ भी इतना नहीं लाया है जो घर की चीजें रहती है उसमें से ही मैंने माता रानी को श्रृंगार भी किया है और बनाया भी है मैम आपने कहा कि इको फ्रेंडली आप सेलिब्रेशन कर रहे फ्रेंड हाँ। से किस तरह ये मूर्ति बनाई है क्या है इस मूर्ति के अंदर किस तरह आपने इस मूर्ति को बनाया सजाया है आज बात ये है इसमें मैंने जो एक खड़े किए है वो घर में ही जो डब्बे रहते है टाकी रहती है और मटकी रहती है जो हर साल मैं यूज करती हूँ उसी के ऊपर मैंने ये माता को खड़ा किया है उनको हाथ बनाने के लिए मैंने सॉक्स का यूज किया हुआ है और मैं खुद एक मेकअप आर्टिस्ट और स्टाइलिस्ट हूँ तो मेरे पास डमी है तो मैंने उसी में ही क्रिएटिविटी करके मैंने माता का फेस बनाया त्रिशूल बनाया और घट तो हर साल में बनाती ही हूँ और इसी में से ही मैंने ये इको फ्रेंडली माता जी को रेडी किया है मैम जिस तरह हम देखते हैं कि हर साल जब मूर्तियां लोग लाते हैं हाँ। उसके बाद विसर्जन करते हैं हाँ। आपकी जो प्रक्रिया है किस तरह होती है मूर्ति हाँ। इसे विसर्जन करने समंदर पे ले जाते है, नहीं, नहीं, आ, है? माता की मूर्ति विसर्जित ही होती है सिर्फ जो घट हम बिठाते हैं उसी को ही विसर्जित करते हैं और ये होता है ये रिमूवेबल है तो सब निकाल देते हैं और ये जो प्रसादी होती है माता की जैसे चुनरी है घाघरा है वो प्रसादी के रूप में हम भी यूज करते हैं और किसी और को भी चाहिए तो उनको भी दे देते हैं हम और बाकी जो है नवरात्र में आज लोग लोग दर्शन करने लोग लोग आते हैं हाँ। आप क्या किस तरह दर्शन करने आते हैं लोगों को पता है कि आप इतना मेहनत करके हाँ, दर्शन हाँ, दर्शन हाँ, जी हाँ हर साल उन लोग राह देखते हैं कि इस साल कुछ नया होगा इस साल कुछ नया होगा तो मुझे पहले से फोन करके पूछते हैं कि आपने क्या बनाया है करके मैं तो बोले आप शांति रखो आप नवरात्रि में आइए और तभी दर्शन कीजिए मैं पहले से बोल दूंगी तो मजा रहेगा नहीं तो इसलिए वो कहा कि हर साल कुछ नया होता है हाँ, तो नया क्या होता है एग्जेक्ट और... नया तो मैं अभी तीन साल से मैं ये भुवनेश्वर में आई हूँ तो फर्स्ट ईयर मैंने चामुंडा माँ चोटीला बनाए थे उसके बाद में नेक्स्ट ईयर गए साल हमने ये बनाया था कोल्हापुर की देवी अरे हाँ अम्बाबाई माँ मा, लक्ष्मी माता उनको बनाया था और इस साल मैंने खोड़ियार माता को स्वरूप बनाया है तो ये जो उत्सव तो सेलिब्रेशन कर हैं मन में कितना आनंद है कि पांच दिन तो आज हो गए हाँ। लेकिन आने वाले पांच दिन और है उसके बाद मिस करोगी नवरात्रि बहुत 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 मतलब विसर्जन होने के बाद में घर में एक सुनापन हो जाता है खालीपन हो जाता है जैसे एक मेहमान जैसे घर पे से चले जाते एक माँ जैसे तो रोना आता है एकदम से और अच्छा नहीं लगता है घर में ऐसा लगता है कि है अभी देवी है करके लेकिन वो चले जाने के बाद में बहुत बुरा लगता है आप हर साल कुछ नया करने की कोशिश करती है हर तरह से हमारे देश में अनेक शक्तिपीठ है हाँ। उस शक्तिपीठ के माध्यम से आप करती हो जैसे सप्तशृंगी माता है और हाँ हाँ, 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 तो आने वाले का तो तो हाँ। हाँ। साल का जो तैयारी है एक साल पहले शुरू हो जाए क्या क्या करना हाँ हाँ इस साल का रिस्पॉन्स जैसे आता है सबका कि बहुत अच्छा तो अगले साल के लिए मैं जैसे ही दशहरा हो जाता है उसके बाद से मैं सोचना स्टार्ट कर देती हूँ कि मैं अगले साल के लिए अभी क्या करूं करके तो जो मन, मन में और कैसे कभी कभार ऐसा होता है कि मुझे सामने भी दिख जाती है छवि माता की तू बेटा ये साल ये बना करके तो मैं उसी की तैयारी करना शुरू कर देती हूँ तो मुझे वो एक साल जाता है पूरा सोचने में मैं कैसे बनाऊ क्या करूँ क्या रखू तो वो हिसाब से मैं करती हूँ अच्छा जिस तरह हम रात को गरबा खेलते हैं आपके जगह बहुत शॉर्ट है हाँ। जिस तरह ये उसका मनाते हैं पूजा तो करते हो हाँ। हाँ। गरबा खेलने के बारे में आपके बारे में कुछ जगह होती है तो नहीं मुझे जगह की तो उतना ये प्रॉब्लम नहीं होता है है छोटी जगह फिर भी इस हम लोग खेल लेते हैं <laughs> हाँ और ज्यादा अगर पब्लिक आ गई तो हम बाहर आंगन में खेल लेते हैं और गरबा कैसे है हम लोग डीजे और उस पर नहीं हम लोग गा... <laughs> <जो औरिजिनल> <laughs> <निरिटीरे>, <laughs> से होती है उस हिसाब से हम लोग गाके वो गरबा खेलते हैं यहाँ पे और माता को प्रसन्न करते है ऐसा पद्धति में अत्यंत सुंदर रीत नवरात्र छोटा गड़ा मध्य साजरा होते है अंधेरी आणि ज्या पद्धतीने ही इको फ्रेंडली मूर्ती बनवण्याचा प्रयत्न आहे हा खरंच कौतुकास्पद है। आहे ह्याची दखल सगळ्यांनी घेतली पाहिजे कारण का ही मेहनत आहे ही मेहनत लोकांपर्यंत पोहोचली पाहिजे आणि त्याच माध्यमातून मी आपला अजून आपली बातमीच्या वतीनं तुमच्याकडे ही बातमी घेऊन येतोय आणि अत्यंत सुंदर पद्धतीने या गीता मॅडमनी ही तयारी केलेली आहे नवरात्रोत्सव जन्मषाद साजरा होतोय आणि अशाच पद्धतीने ते जे उत्सव साजरा करतात त्यांना आपण शुभेच्छा देऊया आणि ही मूर्तीचं दर्शन आपणही इथूनच आपल्या न्यूज चॅनलच्या माध्यमातून घ्या अशी तुम्हाला विनंती आहे आपल्याला जर शक्य झालं तर अंधेरीच्या संभाजीनगर मध्ये अजून पाच दिवस पुढचे आहेत विघ्नेश्वर सोसायटी बी टू मध्ये आपल्याला यायचं आहे मागची बाजू आहे अत्यंत सुंदर ग्राउंड फ्लोरला त्यांचं हे घर आहे आणि त्या ठिकाणी हा नवरात्रोत्सवाचा उत्सव साजरा होतोय देवी खोडियार माताचं रूप आपल्या समोर या ठिकाणी आपण सादर करत असताना आपण बघत आहोत अत्यंत सुंदर उत्सव यहाँ साजरा है मैं सामत बे पुनः भेटा थैंक यू जय जय महाराष्ट्र थैंक था। यू मैम जय माता जय माता